बहुत समय पहले की बात है। जंगल में एक ऐसा पेड़ था जो साधारण पेड़ नहीं था, बल्कि एक जादुई पेड़ था। उस पेड़ के नीचे रहने वाले हर पंछी को यह लगता था यह पेड़ उनका अपना घर हो। समय ने करवट ली, वह पेड़ जल्द ही सूख गया। उसकी टहनियाँ बेजान हो गई और पंछी एक एक करके उसे छोड़ने लगे। अरे पेड़ भैया, मत घबराना, सब तुझे छोड़कर जा रहे हैं, पर मैं तुझे कभी अकेला नहीं छोड़ूंगी। तू मेरे लिए सिर्फ एक घर नहीं है, मेरा परिवार है। नीलू, तू भी कितना नादान है। ये पेड़ अब तो सूख चुका है, इसकी लकड़ियां तोड़कर ही फायदा है। चलो सब अपनी अपनी डालियां ले लो। हाँ बहना, ये कौवा सही कह रहा है। अब यहाँ बैठकर क्या मिलेगा, चलो नई जगह ढूंढते हैं। धीरे धीरे हर पंछी उस पेड़ की टहनियाँ तोड़कर अपने अपने घर बनाने ले गया। पर नीलू चिड़िया हर रोज पानी की बूंदें लाती और उसकी जड़ों में डालती और पेड़ से बातें करती। नीलू, मैं तो अब बेकार हो गया हूँ। सब सही कहते हैं, अब मेरे पास किसी को देने के लिए कुछ भी नहीं है। नहीं पेड़ भैया, तुम जादुई हो, तुम एक दिन फिर हरे भरे होगे। मैं मानती हूँ तुम में जान है, तुम सूख चुके हो, पर तुम में अभी भी जान है। और हुआ भी कुछ वैसा ही। कुछ महीने बाद जब पूरे जंगल के पेड़ सूखने लगे, तो अचानक वही पेड़, वही जादुई पेड़ जिसे सबने छोड़ दिया था, हरा भरा होने लगा था। उसकी शाखाओं पर चमचमाते फल लगने लगे थे। अरे देखो, ये तो फल दे रहा है, जबकि हमारे सारे पेड़ सूख चुके हैं। हमने गलती कर दी, जिसकी डालियां तोड़ दी वही अब हमें सहारा दे रहा है। हाँ, नीलू सही कहती थी, ये पेड़ वाकई जादुई है। धीरे धीरे सारे पंछी उस पेड़ के नीचे लौट आए। पेड़ में किसी से कोई शिकायत नहीं थी, बल्कि सबको अपने फल बांट दिए। उस दिन सबको समझ में आ गया, सच्ची दोस्ती और धैर्य और विश्वास कभी बेकार नहीं जाता। देखो पेड़ भैया, आज सारे पंछी तेरे पास लौट आए हैं। अब कोई तुझे छोड़कर नहीं जाएगा। तो दोस्तों, इस कहानी से हमें यह सीख मिलती है कि हमें पेड़ को काटना नहीं चाहिए, क्योंकि पेड़ में भी जान होती है। और इस जंगल की कहानी हमें यही सिखाती है, जो हमें छोड़कर चले जाते हैं उन्हें भी माफ कर देना चाहिए, क्योंकि प्यार और विश्वास से दुनिया हरी भरी रहती है। तो दोस्तों, यह कहानी आप सबको कैसी लगी? हमें उम्मीद है कि आपको अच्छी ही लगी होगी। अगर अच्छी लगी है तो हमें लाइक और सब्सक्राइब करना ना भूलें। धन्यवाद।